पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों में गुज़श्ता चंद दिनों से आसमान पर एक बहुत खूबसूरत और अनोखा नज़ारा देखने को मिल रहा है। अगर आपने भी आसमान पर चमकदार नुक़्तों की एक तवील कतार का मुशाहिदा किया है तो आप उसे देखकर बहुत हैरान हुए होंगे। खुशकिस्मती से मुझे भी 13 सितंबर 2022 को मगरिब के बाद इस खूबसूरत नज़ारे को देखने का मौका मिला। ये दरअसल स्टारलिंक नामी एक सैटेलाइट कंपनी के भेजे गए मसनूई सियारों की एक कतार है। आइए आपको इसके बारे में आज तफसील से बताते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको बताते चलो स्टारलिंक एक बहुत बड़ा सैटेलाइट सिस्टम है जिसका मकसद ज़मीन के इंतहाई दूर दराज इलाकों तक तेज़ रफ्तार इंटरनेट सर्विस फराहम करना है। इस हैरत अंगेज़ मनसूबे को दुनिया के अमीर तरीन शख्स, जी हाँ दोस्तों, दुनिया के अमीर तरीन शख्स एलन मस्क की कंपनी स्पेस एक्स ने 2015 में शुरू किया था।